क्या आप जानते हैं कि हैदराबाद का कांचा गाचीबोली जंगल जो 400 एकड़ में फैला हुआ है, अब खत्म होने की कगार पर है। यह जंगल 734 से ज्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां, 220 से ज्यादा पक्षियों और अनगिनत जीवों का घर है। लेकिन इसे आईटी पार्क बनाने के लिए काटा जा रहा है। विकास जरूरी है, लेकिन क्या इसकी कीमत प्रकृति का नाश करके चुकानी चाहिए? हर दिन हम पेड़ खो रहे हैं और नतीजा बढ़ता तापमान, कम होती बारिश और बिगड़ता पर्यावरण। बचना है या गंवाना है, फैसला आपका है। अगर आप भी इस मुद्दे को लेकर चिंतित हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपनी राय जरूर दें। प्रकृति रहेगी तो हम रहेंगे।